know about how, what exactly you are thinking. So writing is psychoneuromuscular activity. And that is why it involves your mind, that is psycho, neuro, your brain, and muscular, your body. And that is how, as a graphologist, you can come to know about so many things about any human being from his handwriting and from his signature. Okay. So before we go forward, next 90 minutes, you guys are going to get a lot of information like this. Your mind is going to go crazy about the information of handwriting, signature. And for that, you should be very focused with this learning. If you don't have pen and paper right now, grab it and be focused. Close on your mobile phone, close on your Facebook and other social media, and be focused with this learning so that you will have a lot of knowledge from today's webinar. And the people who are going to stay till the end in this webinar, these people are going to get a special kind of gift from our side. So be stay till the end, stay tuned, learn everything and get a gift from us as well. That is a surprise gift for all of you. Yes, we do drawing analysis as well. Awesome. So let's go forward and learn more about the handwriting and signatures. So first of all, before, okay, let me show you something. What if you are writing, I asked you to write some, let's assume I asked you to write some kind of sample, handwriting sample. Now, how to take a handwriting sample? You should take handwriting sample on a blank paper. And the person should write the sentences with I am. And you ask him to write at least half a page and then ask him to put three signatures. So let's assume some person is writing the handwriting like this. And now you ask him to do a signature. And he is doing signature. One person is doing signature at position number one. Second person is doing the signature at position number two. And third person is doing the signature at position number three. How many of you would like to know what is the meaning of the position of the signature at number one, number two, and number three? What is the difference between them? How many of you would like to know it? If you like to know it, put it I. So that if you go, very nice. If you get more number of I, awesome, great. Sweeney, Sorumi, Ashif. Great. Now, let's understand what is the meaning of position number one. For that, let's understand what is the position number one. Now, this is the page. Which one thing you have got similar or equal or the same like Bill Gates? How many of you have one thing common with the Bill Gates or with the Narendra Modi as well? Everyone has got this thing same. Everyone has this thing same and equal. Even beggar has it, your neighbor has it, plants has it, animals has it. Everyone has got this particular thing same. What is that? Plants, animal, you, correct. Nitu, very true. Time. This is time. Everyone has got the equal time, 24 hours in a day. So this blank page is equal to 24 hours. ये 24 घंटा दिखाता है, एक ब्लैंक पेज मतलब 24 घंटा। तो ये 24 घंटे में से अगर आप कुछ एक पोर्शन ले लोगे तो ये पोर्शन ना कुछ समय दिखाएगा। This thing will show some time। ये कुछ समय दिखाएगा। अब इस पेज को we are going to divide into two parts। यहाँ से हम डायगोनल खींचेंगे और इसको हम लोग दो पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे। इन दो पार्ट्स को भी हम लोग और दो सब पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे। ये हो गया राइट, ये बॉटम, ये लेफ्ट और ये टॉप। ये चार साइड में डिवाइड कर दिया। नाउ व्हाट इज लेफ्ट? योर लेफ्ट ब्रेन कंट्रोल्स द राइट साइड ऑफ योर बॉडी एंड योर राइट ब्रेन कंट्रोल्स द लेफ्ट साइड ऑफ योर बॉडी। नाउ योर लेफ्ट ब्रेन इज अ फेमिनिन ब्रेन। योर लेफ्ट ब्रेन इज द ब्रेन रिस्पॉन्सिबल फॉर इमोशंस, responsible for creativity, responsible for creating something new all the time. So right brain, which controls the left side, which is over here as well, left side, is about a feminine side. Even if you see the picture of Ardha Narishwar,
with the picture of Shiva, Ardhanarishwar. How many of you see that Ardhanarishwar picture? In that picture also, you will see, Ruchika says yes, very nice. So in that picture also, you will see the female has been drawn on the left side. What it indicates that your left side of your body is a feminine body or is a female-oriented body or is a emotional body. So if I talk about the left side, which equal to now emotions of female, if I talk about that, what is the first thing you have got from female in your life? The first thing which you have got from the female is what? Can you write it down? What is the first thing which you have got from the female? Okay, birth, emotions, what else according to you? Birth, what else? Life, what else? Rambabu says mother. Mother is a female, right? From mother. Affection. So the first thing you got, excuse me, the first thing which you got from your mother is security. She secured you in her womb when you were 1 day old, 2 day old, 3 months old. She protected you. She was protecting you even before you were born. So the first thing which you get in your life from female is security. So the left side of the page indicates the security. Now there is one concept, the concept of programming. Now what is that concept? You will always get programmed whether you want or whether you don't want. You will always get programmed by your surrounding. You will watch and learn. Nobody can teach you by speaking. They will have to show you. Your kids watch you and they learn. They don't, whatever you tell them, they will not do it. But you show something to them, by doing it, they will copy. They are copycats. So you are a copycat as well. You also get programmed by 0 and 1, the way computer gets programmed. Computer also gets programmed by 0 and 1. So the first 14 years of your age, you get programmed by 0 and 1. So what is 0 in your case? 0 in your case are the things which you cannot see, but those things have larger impact on your life. Can you name those things which you cannot see, but those without which we cannot live, survive? What are those things? The things which you cannot see, but they have a lot of impact on your life. Can you name 1 or 2? Air, oxygen, you can see. You can just color the air. You will be able to see the air. Yeah. You will be able to see the air. You see the smoke. You can live without prayers. Values, right? Values, love, affection, emotions, vision, mission, you know, passion, care, all those things. You know, these all things are emotions. You cannot live without emotion at all. So for first 0 to 7 years of age, you get programmed predominantly by zeros, by female, by emotions. That is why when you go to a kindergarten school, you see all females teaching to the kids, because between 0 to 7, male cannot connect with them. It's difficult for male to be too emotional and connect with the kids. So the all the things which have been taught in the kindergarten, I will do. So the all the things which you get taught in the kindergarten are by females. Why? Because now females, it's easy for you to connect with the female emotionally. So pehle 7 saal aapke life ke aap predominantly kisse program hoge, aap female se programming hoge. Female ka aapko aapke upar asar zyada rahega. No, which females? Mother and mother figure. ऐसे लोग जो मदर की तरह है, और मदर खुद की मदर और आपके मदर की तरह. मदर की तरह मतलब कौन सी? आपकी बुआ, आपकी चाची, आपकी दादी. ऑल दोज पीपल आर गोइंग टू प्रोग्राम. इनका आपके ऊपर असर आ जाएगा. आप इनसे सीख जाओगे कॉन्शियसली और सबकॉन्शियसली भी, चाहते हुए और ना चाहते हुए भी. जो भी आपको अच्छा लगेगा और जो भी आपको बुरा लगेगा, ये दोनों चीज, क्योंकि आपके माइंड को 0 to 7
जीरो टू सेवन, क्योंकि आपके माइंड को सिर्फ दो ही चीज समझती है. कौन सी दो चीज? स्ट्रॉन्ग इमोशंस. फ्रॉम जीरो टू सेवन ईयर्स ऑफ एज यू गेट प्रोग्राम बाय जीरोज, योर मदर एंड मदर साइड मदर लाइक पीपल, जीरो टू सेवन. तो ये जो है यहां पे आपके माइंड को सिर्फ प्यार और दुख, ये दोनों चीजें समझती है. जो अच्छा लगता है वो आपके पास आ जाता है, जो बुरा लगता है वो भी आपके पास हो जाता है. ओके, नाउ जिनको आवाज नहीं आ रहा, चेक देयर ओन सेटिंग्स टू, या दे चेक देयर ओन सेटिंग्स टू लिसन टू, बिकॉज आई गेस आई एम ऑडिबल इनफ राइट नाउ. नाउ अभी क्या होता है, कुछ प्रोग्राम इसमें वन का भी जाता है बिटवीन जीरो टू सेवन, जीरो टू सेवन इस एज में. जब इंसान 7 साल का हो जाता है तो 7 साल से 14 साल की उम्र तक इसका जो डेवलपमेंट है वो बहुत ही ज्यादा रैपिड होता है, बहुत ही ज्यादा फास्ट होता है. उनका वेट बढ़ता है, हाइट बढ़ता है, फिजिकल एक्टिविटी बढ़ता है, भूख बढ़ता है, सभी चीजें फास्ट होती है. तो 7 to 14 years की एज में आपका जो प्रोग्रामिंग होता है वो फादर से होता है. यहाँ पे अगर आपके फादर आपके साथ में नहीं है तो आप फिजिकली वीक हो जाते हो. अगर आपके फादर आपके साथ नहीं है तो आपका स्ट्रेंथ कम हो जाता है, आपका कॉन्फिडेंस कम हो जाता है, आप बोल्ड नहीं हो पाते हो, आप ज्यादा एक्शन नहीं ले पाते हो. तो आपके फादर का इस एज में आपके साथ होना बहुत मस्त है. दिस इज द एज वेयर इफ यू डोंट हैव योर फादर विथ यू, यू विल नॉट हैव द स्ट्रेंथ इन योर कैरेक्टर टू फाइट, बिकॉज फादर्स आर गोइंग टू टीच यू हाउ टू फाइट टू द वर्ल्ड, हाउ टू टेक ऑन टू द वर्ल्ड, हाउ टू एक्सेप्ट चैलेंजेस. वो जो कॉन्फिडेंस है, वो जो चैलेंज है, वो लेने की जो ताकत है, वो इस एज में आती है. ऑल यू फादर्स इफ यू आर देयर राइट नाउ, इफ यूर किड इज बिटवीन दिस एज, स्पेंड मोर टाइम विद हिम राइट नाउ. अनफॉर्चुनेटली अपना जो कल्चर है वो इसी एज में फादर को पैसे कमाने के लिए बाहर भेज देता है, आपका जो टाइम है आप बच्चे के साथ नहीं बिता पाते हो. बट इफ यू स्पेंड दिस टाइम विथ यूर किड, believe me, you don't have to spend rest of the time for entire life with them. No, they will learn lot of new skills, how to survive, how to fight with the world. There is no solution to it. No, father is not there, how can we, the mother, improve to it? Okay, father is not there, then father figure can come into the picture. Father is, what is father figure? Math teacher, PT teacher, bade chacha, dada. All those people are father figure. They can also contribute in his father's, in the development of this child. Okay. Now, when you talk about this, why I'm telling you this? Because now, which are the things in your life gives you security? We establish this connection that left is equal to security. Now the question is, which all things in your life gives you security between 0 to 14 years of age. इस एज में आपको कौन सी वो चीजें हैं जो आपको सिक्योरिटी देती है? यही एज है जहां पे इंसान एडल्ट हो जाता है. 14 साल की उम्र में आप बायोलॉजिकली एडल्ट हो जाते हो. यू कैन गिव बर्थ टू किड एट द एज ऑफ 14. बायोलॉजिकली आप एडल्ट होते हो. तो इसके बाद आपको अगर प्रोग्राम होना है तो आपका चॉइस रहता है. फिर आपको कोई भी इजिली इन्फ्लुएंस नहीं कर सकता. दैट इज वाई kid have a fight with their father at the age of 14. 14 से 22 साल की उम्र तक उनका झगड़ा चलते रहता है अपने फादर के साथ. Because that is the time they get this new thing called as hormones. Now, which things in your family are going to give you, which things are going to give you this security from 0 to 14 years of your age? Very true. तो family, रुचिका का कहना family, very true. Family will give you security. Surroundings, मतलब सोसाइटी, सोसाइटी विल गिव यू सिक्योरिटी. व्हाट एल्स? और क्या आपको सिक्योरिटी देगा बिटवीन 0 to 14 ईयर्स ऑफ एज? नो फ्रेंडशिप. व्हाट एल्स कैन कम टू योर माइंड? ओके, लव, फैमिली रिस्पॉन्स. लव फैमिली इज इक्वल टू लव विद से फैमिली. एजुकेशन, नॉट नेसेसरी एजुकेशन गिव्स द सिक्योरिटी आफ्टरवर्ड्स, नॉट बिफोर दैट. So, what gives you security between 0 to 14 years of age? These things. Past. People, you need to have past. People need to know what is your past is like, from where you are coming, who are your parents. Past, parent,
country. Country gives you security by having the border. Past, parent, country, religion. You are from which religion you belong. That is very, very important, because the religion will also offer you a security. So past, parent, country, religion, and society. Past, parent, country, religion, and society. These all things gives you security between 0 to 14 years of age. After that as well, but pehle to hum log 0 to 14 ki baat kare. To 0 to 14 tak ye cheeze aapko predominantly security deti hai. To ye sabhi cheeze aapki left hand side pe aa gayi. To page ka left hand side na ye darshata hai. Ye jo cheez hai na ye darshata hai page ka left hand side. Now when you talk about the right side is exactly opposite to the left side. To right side kya exactly opposite hai left side ke. तो राइट साइड पे क्या चला जाएगा? राइट साइड पे चला जाएगा फ्यूचर. वेरी ट्रू. राइट साइड पे और क्या चला जाएगा? योर चिल्ड्रन, योर सक्सेस, योर कॉन्फिडेंस, योर रिस्क, योर अपॉर्चुनिटीज, ऑल दोज थिंग्स विल बी ऑन द राइट साइड ऑफ द पेज. तो देयर आर फ्यू लैंग्वेजेस इन द वर्ल्ड विच ट्रेवल फ्रॉम राइट टू लेफ्ट. There are few languages in the world which travels right to left. आपको पता है वो कौन सी लैंग्वेज है? Which languages are there who travels from right to left? Urdu, Arabic, Sindhi. You know, these languages travel from right to left. What they are talking about? When a nation talks about these kind of languages, they will be discussing more of what? They will be discussing more of religion, country, past. These all things they will be interested in discussing. So that is why this Urdu speaking nation, which we know as a Pakistan, will also discuss more about religion, past, and country. So all those people who will write from this way will talk about that. Now, right side is about future. Children, risk, opportunities, success, confidence. So that is why you are not supposed to leave the space on the right side. Because agar aapne right side pe jagah chhod di likhte samay, iska matlab aap opportunity ko grab nahi kar rahe ho, aap success ko grab nahi kar rahe ho, aap enough risk nahi le rahe ho. Ye sab cheeze yahan pe pata chalti likhte samay. Theek hai. Now what is the top on bottom? Dekhiye, jab aap kisi ki अंत यात्रा में जाते हैं, आप एक प्रेत को देखते हैं, प्रेत और उसके बाजू में आप बैठे हैं, तो आप क्या करते हो? इफ यू आर सिटिंग इन फ्रंट ऑफ दैट डेड बॉडी फॉर लेस एज 2-3 आवर्स, व्हाट आर यू डूइंग? क्या करते हो आप बैठ के वहां पे? शायद आप प्रेयर भी नहीं करते हो ना, खाली बैठे रहते हो. उनके फैमिली के लोग रिकॉल करते हैं, प्रेयर करते हैं, एंड यू जस्ट आर सिटिंग देयर मोस्ट ऑफ द टाइम आइडल, राइट? जब आपके घर में अचानक से बुजुर्ग आ जाते हैं, बड़े इंसान आ जाते हैं, तो क्या होता है? आप समझो मस्ती कर रहे हो, तो आप इमीडिएटली क्या करते हो? उठ जाते हो, खड़े हो जाते हो, और यू नो यू जस्ट अलाउ देम टू सिट. आप जगह दे देते हो, उनको स्पेस दे देते हो. आप जब नेशनल एंथम को अचानक से सुनते हो, आपके राष्ट्रगान को आप अगर सुनते हो, तो आप क्या करते हो? आप खड़े हो जाते हो और रुक जाते हो. यू डोंट डू एनीथिंग, राइट? तो इन तीनों सिनारियो में क्या हो रहा है? आप कुछ नहीं कर रहे हो, आप एक जगह पे खड़े हो और अपना जो समय है या अपनी जगह जो है वो दूसरे को ऑफर कर रहे हो. तो इसका मीनिंग क्या होता है? जब भी आपने किसी को अपना समय दे दिया, एम्प्टी समय, तो ये रिस्पेक्ट में कन्वर्ट होता है, क्योंकि समय ऐसी चीज है जो वापस नहीं मिलती है. इसलिए जब भी आप अपना समय किसी को देते हो, तो वो रिस्पेक्ट में कन्वर्ट होता है. तो यहां पे जब आप खड़े हो और आपने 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 अगर झुक के प्रणाम किया किसी को, तो आप क्या होता है, आपकी ये हाइट है, प्रयास से आपने झुकने का प्रयास किया, तो इतनी जी जगह है, इतनी जगह एम्प्टी हो जाती है. यू आर लिविंग द स्पेस. और जैसे ही आपने जगह छोड़ दी, इसका मीनिंग क्या हो गया कि आपने उसको रिस्पेक्ट दिया. इसका मीनिंग क्या हो गया? आपने उसको रिस्पेक्ट दिया. ज्योति जी, थोड़ा सा स्पेस रखेंगे हम लोग, आप बाद में रिपीट करेंगे, आप बाद में क्वेश्चन पूछ सकते हो. तो ये जो है, यहाँ पे
इसलिए चाइनीज जापानीज पीपल क्या करते हैं, बेंड हो जाते हैं, और जैसे ही वो बेंड होते हैं, वो बेंड होना जो है वो रिस्पेक्ट को दर्शाता है। आपका किसी पैर, किसी इंसान का पैर छूना रिस्पेक्ट को दर्शाता है। जब आप अपनी गर्दन नीचे कर देते हो तो देखो जैसे नीचे किया यहाँ पे एम्प्टी हो गया जगह, ये रिस्पेक्ट दर्शाता है। ओके, सो ऑल दोस थिंग द मोमेंट यू लीव स्पेस। इसीलिए आप जब स्कूल में पढ़ाई कर रहे थे तो आपने क्या देखा, आपने देखा कि आपका जो बुक था वो किस तरह का था, यहाँ पे लाइंस थी, किस तरह की लाइंस थी, यहाँ पे दो लाइंस ऐसी थी और यहाँ पे दो लाइंस ऐसी थी। इनका कहना था कि आप ये जगह पे मत लिखो, बिकॉज दीज थिंग्स आर सपोज टू बी कीप केप्ट एम्प्टी, आपने ये जगह खाली रखनी चाहिए, क्योंकि ये है केयर और ये है रिस्पेक्ट टूवर्ड्स वॉट, टूवर्ड्स लेफ्ट साइड थिंग्स। और वो लेफ्ट साइड थिंग्स क्या है, पास्ट, पेरेंट, कंट्री, रिलीजन एंड सोसाइटी। ये सभी चीजों की तरफ आपने क्या करना चाहिए, इनका केयर करना चाहिए और इनका आदर करना चाहिए। ओके, केयर एंड रिस्पेक्ट इज वॉट दीज थिंग्स विल इंडिकेट। राइट साइड का मैं बोल चुका हूं, नाउ व्हाट इज द बॉटम साइड। बॉटम साइड की जब हम बात करते हैं तो बॉटम साइड, जब भी आप ऊपर से नीचे जाओगे अपनी बॉडी में भी, तो आपके पैर आ जाते हैं सबसे नीचे में। और आपके पैर क्या करते हैं, आपके पैर आपको कोई भी चीज में एक्शन लेने के लिए मदद करते हैं, एग्जीक्यूशन में आपकी मदद करते हैं। तो ये नीचे का साइड जो है वो एग्जीक्यूशन में आपकी मदद कर देता है। तो जब आप ओल्ड चाइनीज वे ऑफ देखोगे तो ओल्ड चाइनीज वे ऑफ राइटिंग वॉज लाइक दिस, दे यूज टू राइट यू नो लाइक दिस। ओल्ड चाइनीज एक बड़ा सा स्क्रोल लेता था, उसको ऊपर से नीचे पढ़ते थे। तो दैट इज वाई चाइनीज पीपल आर वेरी वेरी गुड इन टर्म्स ऑफ एग्जीक्यूशन। उनका एग्जीक्यूशन का पावर, तरीका हमेशा हमेशा अच्छा ही रहने वाला है। ठीक है, नाउ व्हेन यू अप्लाई दिस प्रिंसिपल्स, या व्हेन यू, इट्स अबाउट एग्जीक्यूशन। व्हेन यू अप्लाई दिस प्रिंसिपल्स टू द फर्स्ट थिंग, अगर हमने किसी हैंडराइटिंग सैंपल में ये प्रिंसिपल अप्लाई करने की कोशिश की कि एक इंसान ने सिग्नेचर पहली पोजिशन पे किया है, उसको बोला हमने कि हैंडराइटिंग सैंपल दो, उन्होंने हैंडराइटिंग सैंपल दिया, हैंडराइटिंग लिखा और उसके नीचे सिग्नेचर किया, तो व्हाट विल बी द इंडिकेशन। अगर उन्होंने फर्स्ट पोजीशन पे सिग्नेचर किया है तो उसका मीनिंग क्या हो जाएगा, आपके हिसाब से व्हाट फील। अभी हमने प्रिंसिपल सीखा ना लेफ्ट राइट, तो इसका मीनिंग क्या हो जाएगा, इफ समबडी इज, रिस्पेक्ट एंड केयर्स, रिस्पेक्ट रिस्पेक्ट। ओके, तो अगर अगर ये इंसान यहां पे, वेरी नाइस, ज्योति इज ट्राइंग टू कनेक्ट समथिंग बेटर, ओके वेरी नाइस। तो यहाँ पे क्या हो जाता है, जैसे ही आपने लेफ्ट साइड पे सिग्नेचर किया, इसका मतलब ये होता है कि कहीं तो भी आप डरे हुए हैं, आप रिस्क नहीं लेना चाहते, आप सिक्योर रहना चाहते, यू डोंट वॉन्ट टू टेक रिस्क। ये डरना है, ये रिस्क ना लेना है, ये सभी चीजें जो है वो पोजिशन नंबर वन से पता चलती। अगर पोजिशन नंबर थ्री की बात करें तो पोजीशन नंबर थ्री पे दिस इंसान, ये इंसान जो है वो रिस्क लेने के लिए रेडी है, वो अपॉर्चुनिटी लेने के लिए रेडी है, वो इम्पल्सिव भी है, वो तो ज्यादा कमिट कर रहा है, वो तो ओवर कमिट कर रहा है, वो तो बोलता है मैं, वो इम्पल्सिव हो जाता है, ही इज टू मच कमिटेड टू टेक रिस्क। ओके, ही इज टू मच कमिटेड टू रिस्क। और वही अगर हम लोग पोजिशन नंबर टू की बात करें, या राइट साइड इज मोर एक्सट्रीम, अगर वो पोजिशन नंबर टू की बात करें तो ये इंसान बैलेंस्ड है, वो सोच समझ के रिस्क लेने की इच्छा रखता है, ना ज्यादा ना कम। वन डरा हुआ है, थ्री ज्यादा कमिटेड है, इंपल्सिव है, ग्रोथ के लिए ज्यादा कमिटेड है, और टू जो है वो मॉडरेट है। नाउ अगर यही पोजीशन हम लोग इस तरह से करते हैं सिग्नेचर का, देखो आपके पास सभी के पास सिग्नेचर सैंपल्स आ जाएंगे, इसके बाद आप हैंडराइटिंग सैंपल लोगे, सभी का सिग्नेचर एनालिसिस करोगे। अगर एक इंसान ने सिग्नेचर किया है स्क्रिप्ट के पास, ये स्क्रिप्ट है और ये सिग्नेचर, एक ने किया है पोजीशन नंबर वन पे सिग्नेचर और एक ने किया है पोजीशन नंबर टू पे सिग्नेचर, तो इन दोनों का क्या मीनिंग होगा, एनीवन व्हाट डू यू थिंक। अगर पोजीशन नंबर वन पे सिग्नेचर किया है तो क्या होगा, एनीवन हैज एनी क्लू, व्हाट डू यू थिंक। अगर कोई इंसान पोजीशन नंबर वन पे सिग्नेचर करता है, मतलब स्क्रिप्ट के पास में सिग्नेचर करता है, तो जैसे ही कोई इंसान अगर स्क्रिप्ट के पास सिग्नेचर करता है, इसका मतलब ये होता है कि जो भी उसने स्क्रिप्ट में लिखा हुआ है
जो भी उसने उस स्क्रिप्ट में लिखा हुआ है उस स्क्रिप्ट के साथ वो कनेक्टेड है, उस स्क्रिप्ट का में जो भी उसने लिखा है, जो भी पैरा उसने लिखा है, वो पैरा में जो कुछ भी चीजें उसने लिखी है वो उसके साथ अटैच्ड फील करता है, कनेक्टेड फील करता है और इन्वॉल्व फील करता है, तो उसने चीजें सच लिखी होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। There is a chance that he might have written the correct things in the para. Whereas, अगर आपका सिग्नेचर पोजिशन नंबर टू पे चला जाता है तो आपने जो कुछ भी लिखा है इस पैरे में उससे आपका कुछ ज्यादा लेना देना नहीं है, वो तो आपने झूठ भी लिखा होने की संभावना है, या फिर उस टॉपिक को लेके आप इमोशनल फील नहीं करते हो और अटैच्ड फील नहीं करते हो, ये आपका पोजिशन नंबर टू बताता है। ठीक है, अंडरस्टूड एवरीवन? पोजिशन नंबर वन, पोजिशन नंबर टू, ऑसम। नाउ लेट्स अंडरस्टैंड what is the meaning of the size of the signature. Now, what is signature? Signature jo hai, ye aapka public image hai. Aap public mein kis tarah se vyavhar karoge? Public aapko kis tarah se perceive karega? Public ko aap kya dikhoge? What is public? Teen ya teen se zyada log matlab public. Jab aap stage pe khade hote ho to public. Ye aapka stage ke upar ka vyavhar, public mein ka vyavhar, public speaking, ye sabhi cheezo jo hai, वो आपका सिग्नेचर दर्शाता है। ऐसी कई जगह है जहां पे आपसे ज्यादा आपकी सिग्नेचर को वैल्यू है। आपने अपना मुंह दिखा दिया और बोला कि देखो मैं सुधीर को यहाँ पे प्रेजेंट हूं, मेरे लिए काम करो, तो बोलेंगे नहीं, आप सिग्नेचर दिखाओ, अगर आपका सिग्नेचर मैच होता है तो ही मैं आपको काम। ऐसी कौन सी जगह है जहां पे सिग्नेचर हैज मोर वैल्यू देन योर फिजिकल प्रेजेंस? डू यू नो एनी सच प्लेस वेयर योर सिग्नेचर इज मोर इंपॉर्टेंट देन योर फिजिकल प्रेजेंस? यस, बैंक and all the official things, no? Registration, government office, yes. Why? Because there your signature acts on behalf of you. They tell you that this person is present over here because he has signed over here. So, kahi baar signature aapko replace kar deta hai, ye aapka face hai public ke saath, government ke saath, bank ke saath interaction karne ke liye. So now, signature shows your identity in public. So when there are three scenarios, let's assume the size of script. Write this out. This is size of script. Size of script. If the size of script is equal to A and the size of signature, size of sign is equal to B. If the signature of size of signature is equal to A, script is equal to A, and the size of signature is equal to B. तो इसमें तीन scenarios बनते हैं. Understand this very carefully. Scenario number one, size of signature is equal to the sign of handwriting or the script. आपका signature का size और script का size same है. Size of handwriting and script is greater than the size of the signature. आपका लिखावट का जो साइज है वो सिग्नेचर के साइज से बड़ा है, देन द साइज ऑफ हैंडराइटिंग इज लेस देन द साइज ऑफ सिग्नेचर। इसमें तीन सिनेरियो हम लोग अभी के लिए कंसीडर करेंगे, वन टू एंड सिनेरियो नंबर थ्री। व्हेन अ पर्सन हैज द साइज ऑफ सिग्नेचर, लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड द सिनेरियो नंबर थ्री फर्स्ट। व्हाट इज द सिनेरियो नंबर थ्री? दैट साइज ऑफ सिग्नेचर is greater than the size of handwriting. What it shows? Whenever your handwriting size is lesser than the signature size, it shows that this person is confident in public. आपका जो size है वो confidence दर्शाता है, तो जैसे ही आपके signature का size ये handwriting size से बड़ा होता है तो आपका confidence public में बढ़ जाता है। इसका मतलब आप one to one level पे शायद ज्यादा बात ना करो, लेकिन जैसे ही public आपके surrounding में आ जाएगा, crowd आपके आजू बाजू में आ जाएगा, You will talk, start talking more. आप जैसे ही आप स्टेज पे जाओगे आप अलग व्यवहार करोगे, अलग तरह से बात करोगे। सिनेरियो नंबर टू, जब आपका हैंडराइटिंग का साइज जो है वो सिग्नेचर के साइज से बड़ा रहेगा तो जैसे ही पब्लिक जमा हो जाएगा आपका कॉन्फिडेंस कम हो जाएगा, जैसे ही आप स्टेज पे जाओगे आपका कॉन्फिडेंस कम हो जाएगा और आप ज्यादा बात नहीं कर पाओगे, आप वन टू वन लेवल पे ज्यादा बात करोगे कंपेयर टू द पब्लिक। सिनेरियो नंबर थ्री में क्या होता है, आदमी जब स्टेज पे जाता है या पब्लिक में जाता है तो ज्यादा उतावला होकर बात करता है, ज्यादा बात करता है।
सिनारियो नंबर टू में आदमी जब वन टू वन लेवल से आपकी बात करता है तो ज्यादा बात करता है, और सिनारियो नंबर वन जहां पे इनका सिग्नेचर का साइज और अगर हैंडराइटिंग का साइज इक्वल होता है तो इस सिनारियो में ये इंसान उतना ही बात करता है, वैसे ही बात करता है जैसा वो प्राइवेट या वन टू वन लेवल पे बात करता है. हिज बिहेवियर डजंट चेंज वेदर ही इज इन पब्लिक और वेदर ही इज प्राइवेट. सो दिस इज रिगार्डिंग द साइज ऑफ द सिग्नेचर. ओके नाउ एवरीवन गॉट इट और एनी कंफ्यूजन रिगार्डिंग द साइज? सो नाउ द ऑसम यू गॉट इट. नाउ नेक्स्ट सिनेरियो, लेट्स अंडरस्टैंड द डॉटिंग इन द सिग्नेचर. So what is dotting? Let's assume I do this kind of signature. ये अगर हम लोग assume करें कि मैं इस तरह का signature बनाता हूँ और मैं dot देता हूँ तो मैं तीन चार जगह पे dot दे सकता हूँ. Position number one, यहाँ पे मैंने दो dot दिए. Position number two, यहाँ पे मैंने दो dot दिए. Position number three और position number four. फिलहाल हम लोग four dot की बात करेंगे, उसके बाद हम लोग वापस dotting के बारे में ज़्यादा सीखें. तो position number one, position number two और position number three and position number four. तो अगर कोई यहाँ पे पोजीशन नंबर वन पे दो डॉट देते हैं उसका मीनिंग आपके आपके हिसाब से क्या होगा? व्हाट विल बी द मीनिंग ऑफ पोजीशन नंबर वन डॉटिंग? व्हाट डू थिंक क्या हो सकता है? वेरी नाइस, पास्ट फैमिली, यू गाइस आर क्लोज. सो लेट मी मेक यू मोर क्लियर. व्हाट इज डॉट? डॉट का मीनिंग क्या है? डॉट जो है वो थॉट के बारे में बात करता है. आपकी मन में जो थॉट आते हैं वही डॉट के फॉर्म में पेपर पे आते हैं. तो डॉट, लाइन, लूप एंड कर्व, ये सभी आपके थॉट है, एक एक थॉट है. तो डॉट भी एक थॉट है क्योंकि डॉट अपने आप में परिपूर्ण फॉर्मेशन है. तो डॉट एक थॉट हो गया. एक थॉट मतलब आप खुद, क्योंकि आपका जन्म भी किसी थॉट से हुआ है. किसी ने बोला है कि लेट्स हैव अ बेबी, तो आपका जन्म हो गया. ठीक है, तो आप भी एक थॉट हो. और दूसरा मतलब एक थॉट मतलब एक व्यक्ति मतलब आप, और दूसरा डॉट मतलब कोई तो भी दूसरा आदमी भी. तो जब आप दो डॉट दे दोगे तो इसका मतलब है कि आप एक और इंसान के साथ रहने की इच्छा रखते. तो वन डॉट मीन्स यू, टू डॉट्स मीन टू पीपल. तो जब ये पोजीशन नंबर वन पे ये डॉट आएगा तो ये इंसान को ऐसे लोगों के साथ जाना, उठना, बैठना अच्छा लगेगा जो इनकी फैमिली से है, जो जाने पहचाने हैं, जिसके साथ ये सिक्योर फील करता है. So this person likes to go with his own family, his own brother, his own sister, his own daughter, his own wife, his own her own husband as well. So यहाँ पे position number one की dotting जो है ये दर्शाता है कि ये इंसान जो है वो खुद के family के साथ ज़्यादा comfortable है. अगर position number two की बात हम करते हैं तो position number two जो है वो ज़्यादा unknown भी नहीं है और ज़्यादा known भी नहीं है. तो ऐसे कौन से लोग हैं आपकी लाइफ में जो ज्यादा नोन नहीं और ज्यादा अननोन भी नहीं है? विच पीपल आर देयर इन योर लाइफ हु आर नॉट टू फ्रेंडली एंड नॉट टू अननोन? राइट, फ्रेंड्स. तो पोजीशन नंबर टू पे ये इंसान जो है वो, या एक्सटेंडेड फैमिली, पोजीशन नंबर टू पे है ये इंसान है, इनके फ्रेंड्स रहते हैं, फ्रेंड्स हु आर लाइक कजन्स एंड कजन्स हु आर लाइक फ्रेंड. इसका मीनिंग क्या होता है इस सेंटेंस का? ऐसे लोग जो आपके घर पे आके खाना खा सकते हैं और आप उनके घर पे जाके खाना खा सकते हो. इतना क्लोजनेस होना, इतना कम्फर्ट होना, क्योंकि आप कजन्स के घर कभी भी जाके खाना खा सकते हो. तो पोजिशन नंबर टू के डॉट जो है ये दर्शाते हाउ अ पर्सन बिकम्स पर्सन विल हैव अ फ्रेंड्स हु आर लाइक कजन्स एंड कजन्स हु आर लाइक फ्रेंड्स. आप में से कितने लोग ये डॉटिंग करते हैं? बाय द वे, पोजिशन नंबर टू का डॉट कितने लोग करते हैं? ज्योति जी करती है और सूरज भी करते हैं, स्विनी, वेरी नाइस, लॉट ऑफ पीपल आर डूइंग, सीमा इज आल्सो डूइंग इट, वेरी नाइस. सो व्हाट एवर एनालिसिस वी जस्ट डिड, तो क्या आपके ऐसे फ्रेंड्स हैं जो कजन्स की तरह जितने क्लोज है और कजन्स है जो फ्रेंड्स की तरह क्लोज है? स्विनी के हैं, वेरी नाइस, ग्रेट, बहुत सारे लोगों के. तो टू डॉट जो है ये दर्शाता है. नाउ पोजीशन नंबर थ्री, देखिए हम जो टॉपिक को डिस्कस करें ना उसी टॉपिक के साथ में रखी है, इधर उधर मत जाइए, बिकॉज आई वांट टू डिलीवर समथिंग, लेट मी डिलीवर, देन लेस अगर टाइम परमिट करता है तो वी हैंडल द क्वेश्चंस एज वेल. नाउ पोजीशन नंबर थ्री,
पोजीशन नंबर थ्री दर्शाता है कि ये लोग जो है ये ऐसे लोगों से फ्रेंडली हो जाते हैं जो कि आपके पहचान के नहीं होते, स्ट्रेंजर्स. पोजीशन नंबर थ्री शोज दैट द पीपल आर फ्रेंडली विद स्ट्रेंजर्स. तो आप में से कितने लोग पोजीशन नंबर थ्री पे डॉट करते हैं? हाउ मेनी ऑफ यू गिव द डॉटिंग एट पोजीशन नंबर थ्री? है कोई? अच्छा, गजेंद्र जी है, और कौन है बाकी? खाली एक, अनबिलीवेबल. सो नाउ व्हाट हैपेंस विद द पोजीशन नंबर थ्री? पोजीशन नंबर थ्री पे ये इंसान जो है किसी भी इंसान के साथ कंफर्टेबली बात कर सकते हैं, वेरी इजी, दे कैन टॉक टू स्ट्रेंजर्स वेरी इजीली. और क्या होता है, ये कहीं पे भी जाके किसी से भी दोस्ती कर सकते हैं. ये ट्रेन में ट्रैवल कर रहे हैं, उनकी दोस्ती होगी. प्लेन में सफर कर रहे हैं, उनकी दोस्ती होगी. बगीचे में बैठे, कोई बाजू में बैठ के बैठे, उससे दोस्ती होगी. तो गजेंद्र आपके साथ ऐसा होता है, यू आर वेरी कंफर्टेबल टू टॉक टू स्ट्रेंजर्स, राइट? आप आसानी से लोगों के साथ बात कर लेते हो. यस. तो इन इस तरह का, अगर आप किसी आदमी को नौकरी दे रहे हो मार्केटिंग का, तो इस आदमी को अपने वो मार्केटिंग का जॉब देना चाहिए, क्योंकि ये आदमी अनजान लोगों से बहुत कंफर्टेबली बात कर लेता है. हाउ मेनी ऑफ यू हैव दिस टेंडेंसी ऑफ गिविंग द डॉट? हाउ मेनी ऑफ यू आर, ज्योति जी, यू आर डाइवर्टिंग द टॉपिक. ओके, सो वो व्हेन यू टॉक अबाउट द पोजीशन नंबर फोर, तो फोर में अगर आप डॉट देते हो, फोर पोजीशन पे आप डॉट देते हो, कितने लोग आए सब लाइन के आगे डॉट देने की टेंडेंसी? हाउ मेनी ऑफ यू हैव दिस टेंडेंसी ऑफ गिविंग द डॉट? ओके, जिन जो लोग दे रहे वो यस बोलो ना. इतना तो कॉमन सेंस रखिए आप कि जो लोग दे रहे वो बोलिए. तो नो बोल के कुछ फायदा नहीं ना. जो दे रहे उनसे हम पूछ सकते हैं कि क्या इसका मीनिंग. तो राम बाबू, ओके, तो अगर आपका बार बार लाइन के आगे डॉट आ रहा है, इसका मतलब जो होता है, ये लोग ना कुछ चीजों को लेके बड़े पर्टिकुलर होते. दीज पीपल आर वेरी वेरी पर्टिकुलर अबाउट फ्यू थिंग्स इन देयर लाइफ. जो भी लोग ये डॉट कंसिस्टेंटली लाइन के आगे देंगे, यस, आप है ऐसे आप में से कुछ लोग जो कुछ चीज को लेके, मतलब ये यही इसी तरह से करना है, ये चीज इसी इतने बजे करनी है, ये काम को इसी, मतलब दे आर रूल्स, पर्टिकुलर रूल्स अबाउट फ्यू थिंग्स इन देयर लाइफ. अगर ये डॉट आपका इनकंसिस्टेंट हो जाता है, अगर आप, वेरी नाइस, डिसिप्लिन, वेरी गुड. सो अगर ये डॉट आपका आगे पीछे हो जाता है हर बार, कभी ऊपर जाएगा, कभी नीचे जाएगा, कभी सामने आएगा, तो ये इंसान जो है वो मूढ़ी कहलाता है. फिर इनका डिसिप्लिन नहीं रहता, ये पर्टिकुलर रेस नहीं रहता, और ये कभी भी कोई भी चीज कर लेंगे, थोड़ा सा मूढ़ी नेचर उनका हो जाता है. तो ये था पोजिशन नंबर फोर के बारे में डॉट. अब हम लोग डॉटिंग के बारे में बात करेंगे, जो हम सिग्नेचर के बीच में देते हैं. देखो, एस डॉट एल डॉट के ओ वी ई डॉट. आप में से कोई है इस तरह से डॉट करने वाले लोग? एस डॉट एल डॉट के ओ वी डॉट, कोई करता है इस तरह के डॉट्स? क्या बात करो, नोबडी, अनबिलीवेबल. एटलीस्ट आई थॉट वन पर्सन, आई विल टॉक पॉजिटिव अबाउट यू, बट if you put it your name. So how many of you would like to know more about the signature of Sushant Singh Rajput? Kitne logon ko maza aayega ye seekhne mein, samajhne mein? Awesome, very good. So let's understand his signature and get to know about how and why he did something which he did. Okay, now this is the signature of Sushant Singh Rajput. यहाँ पे आपको क्या दिखता है? यहाँ आपको आपको दिखता है कि उसने डॉट दिया हुआ है S के बाद, S डॉट Rajput डॉट, S डॉट Rajput डॉट. Now what is dotting basically means? Dotting का मीनिंग होता है कि आपके बीच में, आपने आपके बीच में और दूसरे भी बाकी बची हुई चीजों के बीच में ना एक दीवार खड़ी कर दी. सो व्हाट इज एस इन दिस केस? एस का मतलब होता है सुशांत सिंह खुद.
when you talk about signatures, signature will be divided into four parts. ये four parts क्या है? ये four part है. ये 1, 2, 3 and 4. ये है signature one part, second, third और fourth. तो पहला part जो है signature का, ये बताता है आपके खुद के बारे में. आप खुद कैसे हो? आप खुद मतलब क्या? अगर आप मेल हो तो एज अ बॉय हाउ आर यू, अगर आप फीमेल हो तो एज अ गर्ल हाउ आर यू. आप एक लड़की या लड़का कैसे हो, किस तरह से व्यवहार करोगे, क्या सोचोगे, ये आपको पोजीशन नंबर वन बताएगा. पोजीशन नंबर टू, ये मेरे फादर का इनिशियल है लक्ष्मण, तो यहाँ पे ये बताएगा कि मैंने मेरे फादर को किस नजरिए से देखा, मैंने मेरे फादर को किस भाव में जाना और किस तरह से मैं फादरली व्यवहार करूंगा, मैं एज अ फादर कैसे एक्ट करूंगा, मेरे फादर ने मेरे साथ क्या व्यवहार किया, मैं एज अ फादर क्या व्यवहार करूंगा. ये सब चीजें मुझको पोजीशन नंबर टू के अल्फाबेट से पता चलेगी, ये किस तरह से लिखा है उस विभाग से. पोजीशन नंबर थ्री का जो अल्फाबेट है, ये बताएगा कि किस तरह से मैं एज अ मदर एक्ट करता हूँ, मदरली व्यवहार. मतलब मैं अगर खाना बना रहा हूं तो किस तरह से बनाऊंगा, मैं अगर इमोशनल व्यवहार कर रहा हूं तो वो किस तरह से मैं इमोशनल व्यवहार करूंगा, मेरी मदर को मैंने किस तरह से देखा, किस तरह से जाना, मैं मेरी मदर को किस तरह से परस्यू करता हूँ. दिस ऑल दीज थिंग्स विल बी शोन बाय द सरनेम. योर किड्स विल ऑल्सो बी शोन बाय दिस लेटर. वाई? बिकॉज योर किड्स कैरी योर सरनेम फॉरवर्ड. ओके, तो ये जो चीज है, ये चीज दर्शाती है कि एज अ इमोशनल पर्सन आपका व्यवहार क्या है. और बचा हुआ पार्ट जो है सिग्नेचर का, ये दर्शाता है कि आप किस तरह से अपने समय को व्यतीत करते हो. व्हाट इज द वे यू इन्वेस्ट और ऑक्यूपाई योर टाइम. तो ऑक्यूपेशन, तो अगर हम लोग अभी सुशांत सिंह राजपूत के सिग्नेचर में ये चीज अप्लाई करते तो हमको क्या दिखता है? हमको दिखता है कि वो सुशांत सिंह जो है, उन्होंने अपने बीच में और उनकी फैमिली नेम जो है राजपूत जो है, उनके बीच में उन्होंने एक दीवार खड़ी कर दी. सो नाउ फैमिली विल नॉट बी एबल टू कम्युनिकेट एंड टॉक टू सुशांत मोर. देयर विल बी ऑलवेज, ही विल ऑलवेज लाइक टू हैव हिज ओन प्राइवेसी. ये डॉट क्या करता है, आदमी को अकेले कर देता है, सेपरेट कर देता है, और वो बहुत ही पर्टिकुलर हो जाते हैं. जैसे आप डॉट डॉट देते हो तो ये डॉट TTMM को प्रमोट करता है. डॉट का मीनिंग होता है तू तेरा मैं मेरा, मैं मेरी लाइफ को अच्छे से जीऊंगा, तू तेरी लाइफ को अच्छे से जी, ये मेरा काम है मैंने किया, ये तेरा काम है तू कर. सो यहाँ पे दिस पर्सन विल नॉट अलाउ अदर पीपल टू गेट इनटू हिज लाइफ, ही विल नॉट अलाउ अदर थॉट प्रोसेस, अदर लाइफ स्टैंडर्ड्स, अदर वे ऑफ यू नो, ही विल नॉट शेयर हिज लाइफ विद अदर. सो दैट इज व्हाई ही हैड वन रूम जहाँ पे वो घंटों मून को देखा करते थे अकेला. तो ये सब अकेला रहने की इच्छा, अकेला रहने वो जो चीजें है, खुद की लाइफ जीने की इच्छा, खुद की लाइफ में बाकी लोगों को अलाउ ना करने की इच्छा, यहाँ से आती है. और दूसरा डॉट है वो यहाँ पे, ये डॉट क्या दर्शाता है, ये डॉट दर्शाता है कि देर विल बी नो कम्युनिकेशन फ्रॉम हिज साइड टू द वर्ल्ड. वो वर्ल्ड इनके बारे में ज्यादा बातचीत को समझ नहीं पाएंगे, ये ज्यादा कम्युनिकेट नहीं करेंगे वर्ल्ड के साथ भी. सो दिस डॉट्स create barrier between you and the other entity. ये dot है वो barrier create करेगा between सुशांत सिंह राजपूत with the world. ये dot है ये barrier create करेगा between the सुशांत सिंह and his family. Okay, so this is about the dotting in between the signature. तो जहाँ पे भी आप dot डाल लेते हो signature के बीच में, इसका meaning होता है you are creating a barrier between that entity and you yourself. Now let's understand about the angles. आप में से कितने लोग सिग्नेचर करते समय इस तरह का सिग्नेचर करते हैं? किसी का सिग्नेचर है जो 20 डिग्री पे है, किसी का है जो 30 डिग्री पे है, और किसी का 45 डिग्री. थ्री एंगल्स आर देयर. हाउ मेनी ऑफ यू डू सिग्नेचर्स एट 45 डिग्री, हाउ मेनी ऑफ यू डू 30 डिग्री, एंड हाउ मेनी ऑफ यू डू एट 25 डिग्री? और कुछ लोग हैं जो जीरो डिग्री पे भी करते हैं. ओके, वेरी नाइस. कुछ लोग हैं जो जीरो डिग्री पे भी करेंगे, ठीक है, इसको जीरो डिग्री दे देते. चलो, सो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ 45 डिग्री? जितने भी लोग
जितने भी लोग 45 डिग्री पे सिग्नेचर करते हैं, आप सभी लोग जो 45 का करते हो और 30 पे भी करते हो, आप कमेंट करो, ये लोग खुद से बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेशन रखते हैं, वो चाहते कि उनका अचीवमेंट ज्यादा हो, दे ऑलवेज पुट लॉट ऑफ एफर्ट्स टू अचीव मोर इन देयर लाइफ, यस और नो, देयर ड्रीम्स आर अनलिमिटेड, उनके सपने बहुत बड़े होते हैं और बहुत ज्यादा होते हैं, वो खत्म ही नहीं होते हैं, दे वॉन्ट टू बी ऑन द टॉप ऑफ द वर्ल्ड, ये सभी लोग बहुत ज्यादा अचीव करने की, यस टू मच एक्सपेक्टेशन, बहुत ज्यादा अचीव करने की कोशिश करते हैं, खुद से बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेशन रखते हैं। और आप सभी लोगों से अब ये क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन मेरा है कि आप में से कितने लोगों को नेक का इशू, नेक पेन, अपर बैक पेन चालू हो गया है, हाउ मेनी ऑफ यू सफरिंग, स्वेन इज ऑल्सो ऑलरेडी सफरिंग, कुमुद इज सफरिंग, हु एल्स, ज्योति इज सफरिंग, अजय इज सफरिंग, यू नो, जैसे ही आप 45 डिग्री पे सिग्नेचर करते हो, ये आपको हेल्थ इश्यू क्रिएट करता है रिगार्डिंग योर नेक पेन एंड अपर बैक पेन। ये ऐसा क्यों होता है, ये हम लोग हमारे मेन क्लास में सीखेंगे, यहाँ पे खाली इतना आप समझ लो। दूसरा, जो लोग 30 डिग्री पे सिग्नेचर करेंगे, इनको अपर बैक का पेन होने की संभावना रहेगी, नेक पे नहीं जाएगा, 45 तो नेक पे भी चला जाता है, सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइसिस, स्पॉन्डिलाइसिस, आर्थराइटिस, जैसे बहुत सारी बीमारियां होने की इनको संभावना होती है। 30 डिग्री की अगर बात करें तो 30 डिग्री का जो है उनको अपर बैक में पेन होने की संभावना ज्यादा है, और जो 25 डिग्री से है, ये सभी सिग्नेचर जो है 25 मतलब 10-15 जो भी है, ये सभी सिग्नेचर्स में एक चीज कॉमन है, दिस ऑल पीपल आर इंथुजियास्टिक, इनका मोरल कभी डाउन नहीं होता, ये बहुत सारी निगेटिव चीज में भी पॉजिटिव ढूंढते हैं, ये बोलते हैं जो होता है अच्छे के लिए होता है, कुछ प्रॉब्लम नहीं, इससे भी हम बाहर निकलेंगे, they always have this uplifting thoughts, ये worst situation में भी, adversity में भी, ये positive सोचने की ताकत रखते हैं, all these people, और जो कोई अगर 0 degree पे signature कर रहा है, तो these people are as the way they are, they don't have uplifting thought and downwards thoughts as well, ऊपर उठाने वाले वो normal रहते हैं, उनमें ज़्यादा कुछ हलचल नहीं होता है, ऊपर नीचे वाला, और वही अगर कोई इस तरह का signature बचपन से करता है जो कि नीचे की तरफ जाएगा, तो ये लोग बहुत ज्यादा डोमिनेटिंग होते हैं। और अगर कोई इंसान अचानक से कोई सिग्नेचर को डाउन करना चालू कर दे, आज तक सीधा कर रहा था और अचानक से डाउन कर रहा है, इसका मतलब ये इंसान बहुत ज्यादा डिप्रेशन में है। आप अगर एडॉल्फ हिटलर की सिग्नेचर देखोगे तो धीरे धीरे उनका जो सिग्नेचर है वो धीरे धीरे वो नीचे की तरफ जाना चालू हो गया था, तो जैसे ही उनका समय बुरा होना चालू हो गया, उनका सिग्नेचर भी नीचे की तरफ जाना चालू हो गया। सो दिस वॉज रिगार्डिंग दी एंगल इन द सिग्नेचर। नाउ लेट्स टॉक 25 डिग्री, वही अपलिफ्टिंग थॉट्स है, इंथुजियास्टिक थॉट है, वो चीजों को यू नो दे पुट लॉट ऑफ एफर्ट्स। 0 degree दे आर द सेम, यू नो दे डोंट दे यू नो जैसे है वैसे, वो कुछ चेंज नहीं होते उनमें, जैसे वो एक्चुअल है वैसे ही वो समाज में है। ये लोग क्या करते हैं, सिग्नेचर जो 25 डिग्री पे करेगा वो अकेला तो परेशान रहेगा, अकेला तो बोलेगा मेरा बिजनेस नहीं चल रहा, मेरा जॉब में ये नहीं मिल, प्रमोशन नहीं मिल रहा है, सैलरी नहीं बढ़ रहा है। लेकिन अगर दूसरा आदमी उसको आके बोलता है कि यार मैं कितना परेशान हूँ, तो अरे पागल परेशान क्यों होता है, परेशानी तो हर एक के लाइफ में आते, इसी से तो जूझना पड़ता है, इसी को तो फाइट करके आप ग्रो कर सकते हो, एडवर्सिटी में तो चांस है आदमी को और अच्छा परफॉर्म करने का, ये बिकॉज इट्स अ सिग्नेचर, इट्स अ पब्लिक बिहेवियर। तो अकेला परेशान है, कोई ने किसी ने उसको बोल दिया कि इंस्पायर करना है तो इंस्पायर कर सकता है लोगों को। 0 degree वाला बोलता है नहीं, जो है वो है, जो सच्चाई है वो सच्चाई है, ठीक है। नाउ अबाउट दी हाउ मेनी ऑफ यू हैव दिस टेंडेंसी ऑफ गिविंग द अंडरस्कोर इन सिग्नेचर, हाउ मेनी ऑफ यू हैव दिस इज कॉल्ड अंडरस्कोर, इस चीज को ना अंडरस्कोर कहा जाता है। हाउ मेनी ऑफ दिस टेंडेंसी ऑफ गिविंग अंडरस्कोर इन सिग्नेचर, वाह आशीष को है, सुरभि को है, विनय को डबल अंडरस्कोर की आदत है, सूरज, यतीश, ग्रेट, अजय, वेरी नाइस। सो ये सभी लोग, जिन लोगों ने अभी यस कहा है, ये सभी लोग
तब तक चीजों को रिकमेंड नहीं करते हैं जब तक ये उस चीज के बारे में कॉन्फिडेंट नहीं होते हैं। Am I right or wrong? ये जब तक उन्होंने खुद वो चीज यूज नहीं की है तब तक वो दूसरे को नहीं बोलेंगे कि तू कर, ये अच्छी है। अगर इनको बोला गया कि ये टूथपेस्ट बेचो, इससे दांत सफेद होते हैं, तो ये पहले खुद यूज करके देखते हैं। अगर सच में दांत अच्छे होते तो वो दूसरे को बोलेंगे कि यूज दिस टूथपेस्ट। दीज पीपल कैनॉट डू थिंग्स अबाउट विच दे आर नॉट कॉन्फिडेंट। क्यों? क्योंकि ये जो चीज है ये है कन्विक्शन, ये है कॉन्फिडेंस, ये है आपका बेस। तो जब तक इनको चीज करने के लिए बेस नहीं मिलता है तब तक ये लोग किसी और को वही चीज नहीं बेच पाते हैं, नहीं बोल पाते, नहीं रिकमेंड कर पाते। तो वेन एवर यू हैव अंडरस्कोर बिलो द सिग्नेचर, इट मीन्स दैट यू विल परफॉर्म बेस्ट व्हेन यू आर कॉन्फिडेंट अबाउट द थिंग एंड यू वांट टू बी कन्विंस्ड बिफोर यू से द थिंग्स टू अदर पीपल। ओके, जब आप एक की जगह दो दे दो, अगर आपने एक की जगह दो दे दिया, इसका मीनिंग क्या होता है? इसका मीनिंग होता है कि आप बहुत ज्यादा चेकिंग करते हो, बिना चेकिंग के आप कोई भी चीज नहीं करते और आपका चेकिंग जो है डबल या ट्रिपल टाइम्स बढ़ जाता है। या somebody was saying that he does a double signature, double underscore. तो इफ यू कैन जस्ट कमेंट, तो डबल सिग्नेचर वाले लोग क्या करते हैं, डबल अंडरस्कोर, दे चेक एंड रीचेक मल्टीपल टाइम्स। या विनय जी बराबर है, आपका चेकिंग हाई लेवल का रहता है, ये कहीं पे भी जाते हैं रेफरेंसेस बड़े लेते हैं और बहुत ज्यादा रेफरेंसेस देते हैं। वो बोलते हैं कि अरे मैंने मैंने मतलब यू नो दे टेक लॉट ऑफ रेफरेंसेस एंड दे गिव लॉट ऑफ रेफरेंसेस एज वेल। यस विनय जी करेक्ट है, एक ही जगह से भी। विनय ने अगर ये सेमिनार ज्वाइन किया तो उन्होंने कई अलग अलग जगह पे चेक किया है कि सुधीर कुवे कौन है। ये यूट्यूब पे गए, उन्होंने वहां पे चेक किया, फेसबुक पे वहां पे चेक किया, किसी दोस्त से हो सकता है तो पूछा होगा, आई डोंट नो, बट ही विल टेक मल्टीपल रेफरेंसेस बिफोर डूइंग एनीथिंग, मल्टीपल लेवल ऑफ चेकिंग। ओके, नाउ अगर कोई, या थैंक यू फॉर शेयरिंग सो विनय जी, नाउ अगर कोई तीन सिग्नेचर करता है, तीन अंडरस्कोर करता है, तो ये इंसान अपोजिट होता है, मतलब ये कॉन्फिडेंट नहीं होता है, इसका कॉन्फिडेंस कम होता है, ये बहुत शेकी कॉन्फिडेंस में जीता है। व्हेनेवर यू डू थ्री काइंड्स ऑफ, थ्री लेवल्स ऑफ सिग्नेचर, तीन बार अगर किसी ने सिग्नेचर कर दिया तो, अगर अगर आप जो सिग्नेचर करते हो उस सिग्नेचर में आपने इस तरह का अंडरस्कोर दे दिया, अगर आपका सिग्नेचर इस तरह का है, अंडरस्कोर इस तरह का है, तो इसका मीनिंग ये होता है कि आप जो है कोऑर्डिनेशन में बहुत अच्छे हो। इफ यू डू दिस काइंड ऑफ सिग्नेचर, इट मींस दैट योर कोऑर्डिनेशन लेवल इज वेरी गुड, यू आर गुड एट कोऑर्डिनेशन। ओके, नोट इट डाउन, गुड एट कोऑर्डिनेशन। अगर आप अंडरस्कोर करते हो मल्टीपल जगह पे, जैसे आपने अंडरस्कोर कर दिया, किसी ने यहाँ पे किया है, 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 और किसी ने जो है वो बहुत ज्यादा बहुत बड़ा लंबा कर दिया है, ठीक है, अलग अलग पोजीशंस, पोजिशन मोरन पे अगर रहेगा तो ये इंसान तब बड़ा खुश होता है, तब बहुत कॉन्फिडेंट फील करता है जब कोई भी चीज की वो शुरुआत कर रहा है। इफ अ पर्सन इज वेरी वेरी, इफ अ पर्सन इज ट्राइंग टू डू समथिंग, अगर कोई चीज की वो शुरुआत कर रहा है तो वो कॉन्फिडेंट फील करता है। अगर पोजीशन नंबर टू पे कोई सिग्नेचर अंडरस्कोर कर रहा है तो दिस पर्सन फील्स वेरी वेरी कॉन्फिडेंट व्हेन ही रीचेस एट मिड ऑफ द सिग्नेचर, मतलब वर्क, कोई काम करते करते जब वो मध्य भाग पे पहुंचता है तो वो कॉन्फिडेंस कॉन्फिडेंट फील करता है। वहीं आपने अगर सिग्नेचर किया और अंडरस्कोर किया पोजिशन नंबर थर्ड पे, तो उस समय पे ये काम जब खत्म होते रहता है उस समय पे कॉन्फिडेंट फील करता है। नंबर फोर पे ये इंसान चालू करके मध्य भाग तक कॉन्फिडेंट फील करेगा, लास्ट में उसका कॉन्फिडेंस कम हो जाएगा। और ये एक आधा इंसान अगर बहुत ज्यादा बड़ा लंबा लाइन खींचता है, इफ अ पर्सन इज डूइंग टू बिग लाइन इन द सिग्नेचर, देन इट मीन्स दैट ही इज एग्जैजरेटिंग हिज कॉन्फिडेंस। अगेन इस कंडीशन में अगर बहुत बड़ा लाइन खींचा है, बहुत ही बड़ा लाइन है, तो ये इंसान भी कॉन्फिडेंट फील नहीं करता है।
Okay, this was regarding the underscore in the signature. Now I'm going to allow you to ask questions. You raise your hand. While doing so, remember that your question has to be related to the things which we have spoken. कोई भी इंसान, या बताता हूँ ज्योति जी, कोई भी इंसान जो है अपनी खुद की सिग्नेचर को यहाँ डिस्कस नहीं करेगा, वो जनरलाइज चीजें डिस्कस करेगा ताकि इस डिस्कशन का फायदा सभी लोगों को हो. ओके, एंड आस्क मी गुड क्वेश्चन सो दैट एवरी अदर पर्सन इज गोइंग टू गेट बेनिफिट आउट ऑफ दिस एंड द रेस्ट ऑफ द कंसेप्ट. जैसे कुछ लोग बोल रहे हैं कि मैं फादर की इनिशियल नहीं लिखता हूँ, मैं सिर्फ अपना खुद का नाम लिखता हूँ, मैं सिर्फ अपना सरनेम लिखता हूँ, तो ये जो है ना अलग अलग जो है वो टॉपिक्स है. इसका डिस्कशन के लिए अपने को अलग समय पे मिलना पड़ेगा, अलग डिस्कशन करना पड़ेगा. ओके, ये तो हमने जो अभी सीखा है आपको वो बहुत ही बड़ा बेसिक है. क्योंकि देखो, अगर आप किसी को एनालिसिस, किसी को एनालाइज कर रहे हो, तो जस्ट इमेजिन कि अगर मेरा सुधीर नाम है तो सुधीर को एस को लिखने के कितने तरीके हैं. मैं यहाँ पे क्या ऐसा भी सिग्नेचर एस लिख सकता हूँ, मैं ऐसा भी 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 एस लिख सकता हूँ, और मैं ऐसा भी एस लिख सकता हूँ. सो देर आर सो मेनी वेज इन विच वी कैन राइट एस. तो ये हर एक एस का अलग मीनिंग है, और इस तरह का एस जब सिग्नेचर में आता है तो सिग्नेचर को एनालिसिस करने का जो आपकी ताकत है वो कई गुना बढ़ जाती है. तो जब आप सिग्नेचर में ये हैंडराइटिंग एनालिसिस का इस्तेमाल करते हो तो आपका हैंडराइटिंग सिग्नेचर एनालिसिस ये 5 to 6 टाइम्स मैग्निफाई हो जाता है. ओके, या फिर 100 टाइम्स मैग्निफाई हो जाता है. सो लेट्स टेक डाउन द क्वेश्चंस. यू जस्ट रेज द हैंड. ओके, आपके चैट में एक रेज हैंड का ऑप्शन है, आप हैंड रेज करो. आई विल बी एबल टू सी यू एंड आई विल बी एबल टू यू नो टेक डाउन योर क्वेश्चंस एज वेल. सो लेट्स सी हु ऑल आर रेजिंग योर. कुमुद वांट्स टू आस्क सम क्वेश्चन. या कुमुद, हेलो सर. या हेलो, थैंक यू वेरी मच फॉर दिस सेशन. थैंक यू वेरी मच. And I just want to know about the underscore only. Yes. You have the underscore is like a line below the signature. But what if the line is drawn but in continuation with the last word? Like it's the person wants to draw a line but it is not exactly a line but just a half line extension of the last letter. Okay. So if you are writing Swini, so and then this person is doing this, right? This is what you are not backwards but forward. Okay. If somebody is doing the signature, for example, in last he is writing D or L or L, yeah, or something. So, now this right? Yes sir. So this is there is a concept in graphology that is called as ending stroke. Okay. So it shows an ending stroke. Agar koi is tarah se ending stroke dalta hai तो वो एंडिंग स्ट्रोक से जो रिलेटेड चीजें है ना वो इसमें मैनिफेस्ट हो जाती है. ओके, सो दैट इज अ डिफरेंट कंसेप्ट. एंडिंग स्ट्रोक, स्टार्टिंग स्ट्रोक, हुक्स, कैरिंग स्ट्रोक, ये अलग अलग तरह के स्ट्रोक्स है हैंडराइटिंग में. ओके, ये अलग अलग तरह के स्ट्रोक्स है हैंडराइटिंग में विच यू विल गेट टू नो इन द हैंडराइटिंग एनालिसिस. ओके, या हु एल्स इज देयर? सीमा इज देयर? वन सेकंड. यस सीमा जी. Hello, sir. Yes. I would like to know if there is no underscore, if someone is only writing his name, his or her name, and not giving any underscore. Can you repeat? She is not doing the underscore and? Writing name. Writing only name? Yes. Only name. See, there is a different, you need to learn what is the meaning of only name. What is the meaning of not writing the father's signature? Initials, what is the meaning of not writing the surname? There is a different analysis to it. It has a different meaning to it. So can we just focus on the things which are we taught, so that kya hoga sabka, kyunki isko ek concept ko explain karne ke liye I will take another 30-40 minutes, hai na. To main right now I will be focusing on the things which we have taught you so that you understand the concept which we have discussed. Isko bahut acche se samajh loge na to aap ghar jaake iska analysis kar paoge kisi aur ki signature ka. Okay, ये बेसिक्स हम दे रहे हैं आपको ताकि आप कर पाओ. नो अंडरस्कोर, तो नो अंडरस्कोर इट्स ओके. नो अंडरस्कोर मींस नथिंग, इज द वे द थिंग्स आर. अगर अंडरस्कोर है तो उसका मीनिंग है,
नो अंडरस्कोर का वी डोंट हैव टू एनालाइज दिस. जो दिख रहा है उसका एनालिसिस करो. जो आपको सिग्नेचर हैंडराइटिंग एनालिसिस का पहला रूल है कि आपको जो हैंडराइटिंग और सिग्नेचर भी दिखता है उसके बारे में बात करो, जो नहीं दिखता है उसके बारे में आप बात नहीं करो. ओके और कोई है? Somebody is saying कि सुशांत मर्डर नॉट सुसाइड. मैं सुसाइड और मर्डर के बारे में बात नहीं कर रहा था, मैं डॉटिंग के मैनिफेस्टेशन के बारे में बात कर रहा था. क्या होगा अगर आपके इसमें डॉटिंग होगा तो क्या आप किस तरह का व्यवहार, आपको अकेले रहने की इच्छा होगी, आप अकेले कंफर्टेबल हो जाओगे, है ना, ऑल दिस थिंग्स. स्विनी, स्विनी वांट्स टू आस्क सम क्वेश्चंस, लेट मी अलाउ हर. सो स्विनी वन सेकंड. Yes, Vinny. Go ahead. Hello. Yeah. As you said, there's an underscore at number two, at the middle of the signature, right? There's a small underscore. It totally depends upon the length of the underscore also. Yeah, it totally depends on the length of the signature. So if you are saying that number two or number one or number three, that is a small underscore under the signature, right? Correct. Okay, the small underscore with a dot will get a different meaning. Yeah, of course. The okay. Underscore with a dot will give the different meaning. Okay. Small underscore. Right. That's it. I just. Okay. Yeah, thanks. Great. Okay. So Jyoti wants to ask a question. Jyoti. Yeah, Jyoti, go ahead. What is your question, Jyoti? Hello. Can you hear me? Yes, but why your voice is so squishy? Hear me, sir? Yeah, tell me. My question is, if Sushant Singh has put it one dot at the end, for example, so what if he put it two dot at the end? If somebody does that, two dots, it means that those people again will convert into the number three, just like level of third dots. Correct. That will convert into the number three, and those people will have comfort with the strangers. ठीक है, जब भी दो dot आ जाएंगे वहाँ पे signature के बाजू में भी, तो वो आप signature को देखिए, इसमें थोड़ा सा फर्क ये है, मैं समझाता हूँ आप. इसमें क्या फर्क है? इसमें थोड़ा आपको देखना है कि अगर ये signature है और अगर डॉट इसके बाजू में है, इफ द डॉट्स आर कमिंग इन फ्रंट ऑफ द सिग्नेचर, इट हैज अ डिफरेंट मीनिंग. इफ द सिग्नेचर डॉट्स आर कमिंग बिलो द सिग्नेचर, इट हैज अ डिफरेंट मीनिंग. इफ यू आर गिविंग द डॉट्स एट द एंड, अगर आप यहाँ पे डॉट्स दोगे, इसका मीनिंग ये होता है कि आपका टाइम वेस्ट हो रहा है. यू आर वेस्टिंग योर टाइम अलॉट. जहां पे भी आपने अगर अंडरस्कोर के आगे भी डॉट दे दिया तो भी टाइम वेस्ट है, सिग्नेचर के आगे भी दो डॉट दे दिया तो भी आपका टाइम वेस्ट है. लेकिन अगर ये दो डॉट आपके सिग्नेचर के नीचे आ रहे, वेदर दे आर कमिंग अंडरस्कोर के नीचे आ रहे या सिग्नेचर के नीचे पे आ रहे, इसका मतलब आप जो है वो स्ट्रेंजर के साथ कंफर्टेबल. ओके, सो दिस इज अबाउट द थिंग विच वी विच हैज बीन आस्क्ड बाय द ज्योति. नाउ लेट्स आ राम बाबू एंड सुभाष चंद्र वांट टू आस्क सम क्वेश्चन. या सुभाष जी बोलिए. Thank you for this session. My question is, if someone give the underscore as well as the dot, what does it signify? I'm not getting you. Can you repeat the question? Underscore hai, dot bhi hai, kaha pe? End pe. Signature ke niche jo last letter hai, usko taan diya, aur uske baad niche mein do dot laga diya, aur ek mein upar mein ek dot laga diya. Haan, to wo hota hai na, wo the person, see, the another rule of the handwriting, another rule of the handwriting and signature is every trait can exist independently. Handwriting mein har ek cheez independently exist kar sakti hai. Matlab wo insaan friendly bhi ho sakta hai aur wo insaan non-committed or non-sharing bhi ho sakta hai. For example, agar main signature kar raha hu, to main yahan pe bhi dot de sakta hu aur yahan pe bhi do dot de sakta hu. इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि मैं लोगों से ज्यादा शेयर करना नहीं चाहता, मैं ज्यादा ओपन नहीं हूं और मैं ज्यादा लोगों को अपनी लाइफ में आने नहीं दूंगा, और मैं लोगों अनजान लोगों के साथ फ्रेंडली व्यवहार कर सकता हूं. आर यू गेटिंग इट? सो दिस टू डॉट्स विल ऑल हैव देयर ओन
सिग्निफिकेंस, अपना अपना तरीका है, अपने अपने तरीके से वो सिग्निफाई करेंगे उस चीजों को. ओके, दोनों का मीनिंग आ जाएगा, दोनों का इसमें आ जाएगा. या आई विल अलाउ देन गजेंद्र तिवारी त्रिवेदी, सॉरी, या गजेंद्र जी बोलिए, आपका क्वेश्चन हो गया बाकी. सर जी, कोई पर्सन अपने नाम के बजाय निकनेम करता है सिग्नेचर में. ओके, उसका उसका बहुत बड़ा, बहुत ही बड़ा साइंस है ये. अगर आप निकनेम को सिग्नेचर करते हो तो आपकी लाइफ में क्या होता है, क्या अच्छा होता है, क्या बुरा होता है, ये तो बहुत बड़ा टॉपिक है. इट्स अ ह्यूज ह्यूज टॉपिक. वन सेकंड, ज्योति को अन्ना, ज्योति सीमा राम बाबू, थ्री पीपल आर देयर, राम बाबू, लेट मी आस्क राम बाबू. या राम बाबू जी बोलिए. सर थैंक यू फॉर बीइंग दिस मीटिंग. एंड मेरा क्वेश्चन है सर, सिग्नेचर के बीच में, नीचे से बीच में से एक लाइन लेने के बाद दो बड़ा डॉट देता हूं मैं, लास्ट में दो बड़ा डॉट होगा, उससे आगे मिडिल से एक लाइन दे दूंगा मैं नाम के नीचे. ठीक है, तो दो डॉट दे रहे हो ना नीचे, यू आर पुटिंग टू डॉट्स एट द बिलो ऑफ द सिग्नेचर, राइट, एट द बॉटम एंड वन मोर लाइन आल्सो. सो दो डॉट ऑफ द, अगर लाइन में देते हो सिग्नेचर के नीचे अगर दो डॉट देते हो, इसका मतलब मिडिल में है कि एंड में, वेयर आर दे? एंड में देता हूं सर, एंड में. एंड में देते हो, मिडिल, मिडिल में एक लाइन आएगा, अंडरस्कोर आएगा मिडिल से. ओके, इट्स ओके, और लास्ट में दो डॉट. तो ऊपर जाते हैं नीचे, सिग्नेचर के ऊपर जाता है नीचे जाता है डॉट्स? नीचे सर, नीचे सर, नीचे जाता है. तो यू आर गुड विद द टॉकिंग विद द स्ट्रेंजर्स. आप ट्रेन में जाते हो, सफर करते हो, तो किसी से भी बात कर लेते हो, आप अनजान लोगों से कंफर्टेबली बात कर लेते हो, आपके फ्रेंड्स बन जाते हैं ट्रैवलिंग में, राइट? यस. ऐसे लोग हैं जिनसे आप एक ही बार में मिले हो लेकिन अभी भी फोन पे कनेक्ट है, राइट? यस यस यस. तो ये सब, वो सब चीजें उसमें आ जाती हैं. नाउ ज्योति जी, लेट मी आस्क सर वन मोर क्वेश्चन. सर प्लीज लेट मी अलाउ वन मोर क्वेश्चन. सर आपने बोला 45 डिग्रीज एंड 30 डिग्रीज एंड 15 डिग्रीज, तो किस तरह कौन से डिग्री में करना चाहिए ये तो बता दीजिएगा. कौन से डिग्री में करना चाहिए? देखो आप 20 टू 25 डिग्री में करो, इट्स अ गुड सिग्नेचर. 20-25 डिग्री इज गुड. 15 है तो बुरा नहीं है, 10 है तो बुरा नहीं है, 25 डिग्री तक सेफ है. उसके ऊपर जाता है तो पेन, बैक पेन होने की संभावना बढ़ जाती है. और वो बैक पेन क्यों आपके लाइफ में आता है? आपके है ऑलरेडी? या ऑलरेडी है सर, आई हैव. हां, तो आपका कम हो जाएगा उसमें फिर बैक पेन. देखो शाहरुख खान का सिग्नेचर ना 45 डिग्री है और उसका, उनका जो है बैक, ये हो गया बैक सर्जरी हो चुका है ना, तो बैक पेन होने की संभावना रहती है उसमें. तो वो आपका कम हो जाएगा अगर आप सिग्नेचर को 45 की जगह 30 के नीचे लेके आ जाओगे. या ज्योति जी, व्हाट इज योर क्वेश्चन? यस सर, आई वांट टू लाइक वन मोर क्वेश्चन सर. व्हाट इज द, मतलब एक सिग्नेचर जब करते हैं और एक नाम और एक सरनेम के बीच में जो गैप होता है सर, वो क्या सिग्निफाई करता है? अगर आपने बताया, अगेन वो बहुत बड़ा टॉपिक है, एक 2-3 घंटे का टॉपिक है जहां पे आपको उसका जो, आई थॉट इट इज रिलेटेड, आई थॉट इट्स रिलेटेड, इट्स रिलेटेड बट इट्स अ बिगर टॉपिक, यू नो. एंड हाउ डज द इनिशियल सिग्निफाइज, अगर कोई, अगर इनिशियल जैसे किसी का स्मॉल, अभी आपने बताया कि एस को कैसे भी लिख सकते हैं, तो क्या सिग्निफाई करता है छोटा एस और बड़ा एस? उसका भी मीनिंग है, उसका भी अलग अलग टॉपिक है. देखो आपको समझाता हूँ. आपने जो स्पेसिंग की बात की, उसके लिए आपको स्पेसिंग का महत्व समझना पड़ेगा, लाइन स्पेसिंग, लेटर स्पेसिंग और वर्ड स्पेसिंग. आप ओनली द स्पेस बिटवीन द नेम एंड द सरनेम, अंडरस्टैंड, बट उसके लिए आपको वो सिग्निफाई क्या करता है वो समझना पड़ेगा. अगर आप साइज की बात करते हो तो आपको हैंडराइटिंग साइजेस है, जैसे स्मॉल, मीडियम, लार्ज, वो समझना पड़ेगा. कैपिटल्स की बात करते हो तो आपको कैपिटल्स और स्मॉल की अगर बात करो तो आपको उसके लिए समझना पड़ेगा जोन्स, है ना. तो ये अलग अलग चीजें हैं, अगर इनसे आप इन चीजों को रिलेट करते हो तो आपको कंसेप्ट पूरा समझ में आएगा कि ऐसा अगर कोई करता है उसका मीनिंग क्या है और उसके लाइफ में मीनिंग तो There is more to understand, but what if suppose I want to come personally and ask for the suggestion or want to learn from you? So is it possible? Yeah, I'm going to make you all aware about the course which we conduct. है ना, हम भाई अभी थोड़ी देर में after handling 2-3 questions, I'm going to make you aware कि क्या course है, उसका content क्या है, क्या possibility है और किस level पे आप इसको use करके अपनी life में change करवा सकते हो. सर आपने जब इनिशियली क्लास स्टार्ट की थी तो आपने जो एक बॉक्स बनाया था लेफ्ट राइट बॉटम एंड टॉप, सर दैट वाज साइकोलॉजिकली यू वर टेलिंग अस अबाउट द पैटर्न ऑफ हैंडराइटिंग एंड द पैटर्न ऑफ सिग्नेचर. ओके, लेट्स गो टू द नेक्स्ट. ओके, दिस ओके, हु एल्स? और कोई है जो, सीमा जी हो गए, सीमा जी का आपका हो गया ना?
Your last question. Last question before I start making you aware about the course content and kya possibilities are available. Right? Hello, sir. Yes, Imagine. Sir, one more question is, will the analysis be same for Marathi language signature or Hindi language signature? Yeah, when you learn the signatures from us, you will be able to analyze all the languages. French, Arabic, Urdu, doesn't matter. As long as the signature is in front of you, you will be able to analyze it. Yes, the analysis will be the same. पर वो सब कैसे करना चाहिए, उसका अप्रोच क्या होना चाहिए, वो आपको सीखना पड़ेगा। जब आप दूसरी किसी लैंग्वेज का एनालिसिस करते हो जो आपको नहीं पता, तो किस अंदाज से आपने देखना चाहिए, दैट यू नीड टू लर्न। यस अजय जी बोलिए। थैंक यू सुधीर सर। माय क्वेश्चन इज, माय सिग्नेचर, आई मेक सर्कल इन माय फर्स्ट लेटर, लाइक अजय मित्रा इज माय नेम, सो एंड आई मेक इन अप्रॉक्स 35 टू 45 डिग्री, आई विल मेक श्योर आई विल कम डाउन टुवर्ड्स 25 डिग्री, बट फर्स्ट लेटर में सर सर्कल बनता है, सो इट हैज अ मीनिंग, इट हैज अ मीनिंग, एवरीथिंग हैज, एवरीथिंग इन द सिग्नेचर हैज अ मीनिंग। मतलब आप इनिशियल नहीं लिखते हो, वो एक दूसरे के ऊपर लिखते हो, कनेक्टेड लिखते हो, डिसकनेक्टेड लिखते हो, हैंडराइटिंग कनेक्टेड है, सिग्नेचर डिसकनेक्टेड है, हैंडराइटिंग ये पीछे वाली स्लांट में है, सिग्नेचर ये फॉरवर्ड स्लांट में है, सिग्नेचर जो है वो थ्रेडिंग है, समझ में आ रहा कि क्या लिखता है, हैंडराइटिंग है जो थ्रेडिंग है, वहाँ पे समझ जाए तो सभी चीजों का मीनिंग है और सभी चीजों का एनालिसिस हो सकता है। ओके, द लास्ट क्वेश्चन बिफोर वी मूव फॉरवर्ड, एंड द लास्ट क्वेश्चन, हु वांट्स टू आंसर, हु हैज नॉट आस्क्ड अप टिल नाउ, किसने पूछा नहीं और वो पूछना चाहता है, एनीवन हु हैज नॉट स्पोकन येट, द लास्ट क्वेश्चन बिफोर वी मेक यू अवेयर अबाउट द डेप्थ एट विच यू कैन एनालाइज एंड अंडरस्टैंड सिग्नेचर्स। तो ठीक है, मैं लास्ट जो चांस दूंगा किसको दूं, कोई सभी के तो वही हाथ था जो इसके पहले खड़े हुए थे। ओके, फ्रॉम द चार्ट्स एनीबडी इज एनीवन आस्किंग, कुमोद, नीतू, ओके, सुनीता गुप्ता, लेट्स गिव चांस टू सुनीता जी। या सुनीता जी बोलिए, या सुनीता जी प्लीज गो अहेड।